हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द पवेलियन. मैं हूं फखर आलम. आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स आर कंटिन्यूड कवरेज ऑफ एचबीएल पीएसएल सीजन 9. और इस वक्त खबर नेशनल स्टेडियम कराची से यह है कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने एक नहायत ही शानदार मैच में कराची किंग्स को आखिरी बॉल पर शिकस्त दे दी है और उसके साथ ही वो आगे बढ़ रहे हैं. मेरे साथ पवेलियन में मौजूद आई गॉट फोर फॉर्मर कैप्टन्स ऑफ पाकिस्तान, फोर आउटस्टैंडिंग क्रिकेटिंग माइंड्स ऑफ पाकिस्तान, फोर जेंटलमैन हु सर्व द गेम ऑफ क्रिकेट एंड पाकिस्तान वेरी वेल. लेट मी स्टार्ट ब्रिंगिंग देम इनटू द कन्वर्सेशन. फर्स्ट अप आई गॉट अज़हर अली. हेलो, good evening and welcome Azhar. Thank you very much. Next up I've got the professor himself, a great all-rounder. I've got Mohammed Hafeez. Hafeez, good evening and welcome to the pavilion. Thank you. Next up, the most successful test captain in Pakistan's test cricket history, Misbah ul Haq. Good evening, assalamu alaikum and welcome Misbah. Ji, assalamu alaikum. And finally I've got the man himself, the sultan of swing, the swinging sultan, the kalakar, the karigar, the adakar, the hidayatkar and the many other cars that I can't say on TV. Right, we've got Waseem Akram. Good evening, assalamu alaikum, welcome Waseem. Good evening, ji. Assalamu alaikum everyone. I hope sab theek thaak ho aur ab aaj ka match enjoy kiya ho. Good cricket game in the end. जी बिल्कुल, ऑफ कोर्स सदरे कराची किंग्स तो यही कहेंगे कि बहुत अच्छी क्रिकेट गेम थी इन द एंड. लेट्स टेक अ लुक एट हाउ दिस गेम वेंट डाउन. हियर्स द मैच समरी ऑन योर स्क्रीन्स. दिस इज हाउ इट ऑल वेंट डाउन. इट वाज कराची किंग्स दैट बैटेड फर्स्ट, 165 फॉर द लॉस ऑफ 8 विकेट्स. विंस ने 37 रन किए, नवाज ने 20, अनवर अली ने 25. एक अच्छी इनिंग थी एंड साइफर्ड देयर 21 ऑफ 11 डिलीवरीज. अबरार ने बड़ी बेहतरीन बॉलिंग की, 3 विकेट ली 31 रन पे. तारिक देयर ऑफ कोर्स वॉज ग्रेट बिकॉज ही पिक्ड अप 2 विकेट्स फॉर 16 इन 4 ओवर, सो दैट वॉज रियली फैंटास्टिक. Akil Hussain 2 for 34 and Waseem Junior 1 for 46. He was the most expensive one out there. Quetta Gladiators in response had to play it all the way to the end of the innings, but the star of this chase was Rutherford because he came in to close this game in a great partnership with Akil Hussain towards the end. Jason Roy up top with that 52 of 31 deliveries and Saud Shakil with 24 of 20. Zahid ne achi bowling ki janab, inhone 4 overs mein 2 wickets hasil kiye 17 run deke. Hasan Ali 2 for 39 for 4 and Shoaib Malik again bowled well, 19 runs for 1 wicket in his 3 overs. Quetta Gladiators winning this one by 5 wickets and with that aaiye zara nazar daal lete hain points table ke upar. Kya points table ki kya surat hai ye aapki screen ke upar ab aa rahi hai. Here's the points table. Multan Sultan sitting up top really comfortably with 10 points but right behind them, trailing right behind them, very close are Quetta Gladiators. Now they've played 5 games, 4 losses, 1 4 wins, 1 loss and 8 points. Phir uske baad Peshawar Zalmi, Sambad United, Peshawar Zalmi 6 points pe, Sambad United aur Karachi Kings 4-4 points pe. Dono ke 5-5 matches ho chuke hain, dono 2-2 jeete hain aur 3-3 haare hain. So inka net run rate ke upar zara nazar rakhni hogi dono ko. Karachi Kings ka is waqt manfi mein hai net run rate aur Lahore Qalandars badastoor bilkul bottom of the table, 6 khele 6 ke 6 haare hain and a lot to worry about for them. However, Karachi Kings got to keep an eye on that net run rate and got to get those points in their next games because it is going to be the top 4 teams that are going to qualify for the playoffs. And that's your points table this evening. Let me start off with the president of Karachi Kings, Waseem Akram. Waseem, well, before we talk about anything else, wo jo do run hue bilkul aakhri over mein jaake second last ball ke upar, what went down there? We're going to show this on your screen. Aapki screen ke upar dikhate hain slow motion mein bhi. And Waseem, if you can comment on this while we show you this footage. I can say it briefly. Moment of madness. Zabardast field ki usne, ye dekhe, ye wait kar raha hai, wait kar raha hai, wait kar raha hai. Koi keeper upar nahi aaya, idhar se midon wala upar nahi aaya, halanki sare fielder upar the aapko agar yaad ho to. Ji bilkul, because ye gend और दो ले गए हैं वो. अगर एक होता अकील फेस करता वहां पे, बिल्कुल ऐसे. अनफॉर्चुनेटली ये देखिए, जबरदस्त फील्ड रोका, फंबल हुआ सीधा, उसके बाद ये वेट ये वेट ये वेट, इतनी देर में अगला पावे 2 किलो मिठाई लाया दुकान पे जाकर. वेट इसलिए करना पड़ा कि दोनों साइड पे कीपिंग साइड और बॉलिंग साइड दोनों स्टंप्स खाली है. अच्छा, आप अगर बोल ही रोक रहे हैं, हाँ मैं कह रहा हूँ, अनवर ने हाथ ऊपर किया, थ्रो नहीं करना. एंड देन शानी वाज कंप्लेनिंग अबाउट समथिंग, आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाट दैट वाज, बट लुक एट दैट. अनवर इज अ वेरी गुड फील्डर, एक्सपीरियंस क्रिकेटर है. अब भाग के मारना, पता है बैट्समैन इज रनिंग बैक, उसके पास बल्ला हाथ में है, वो आगे बल्ला कर सकता है. आपको रिस्क लेना चाहिए था पीछे से ही मारने का जब बॉल इसके पास आ गई. सीम भाई वो कहते हैं ना, कुछ शहर के लोग भी जालम सन, कुछ सानू मरन का शौक भी सी.
बिल्कुल ऐसे ही क्या हुई है. यू नो दिस गेम टॉक अबाउट द यू नो निटी-ग्रिटीज आफ्टरवर्ड्स. इट वाज ड्रामा, इट वाज एक्साइटमेंट, इट वाज सैडनेस एज वेल बाय कराची किंग फैंस, एंड मोस्ट इंपोर्टेंटली फॉर मी वाज कैओस. यस, इन द लास्ट कपल ऑफ डिलीवरीज दे वर ऑल ओवर द प्लेस नॉट नोइंग व्हाट्स हैपनिंग. लॉट ऑफ पीपल आर सेइंग कि आखिरी ओवर क्यों किया. अगर वो स्टैट्स आपको थोड़ी देर में दिखाते हैं कि एक ओवर इसने किया पांचवा, फिर उसके बाद किया बीसवा. मैं कब से कह रहा हूँ, पिछले दो साल से कह रहा हूँ, तीन साल से कह रहा हूँ कि जब भी टीम पिक करो मेक श्योर तुम्हारे पास आखिरी ओवर करने वाला एक स्पेशलिस्ट बॉलर हो, जो कि हर मौके पे जिसने पहले बॉलिंग की हो. आप रैंडम अनवर अली जैसे लड़के को बॉल नहीं कर सकते जिसने वंस इन अ वाइल आखिरी ओवर किया हो. सो ये चीजें अब कराची किंग्स को मेहनत करनी पड़ेगी अगले मैचों में. पहले तो बैटिंग पिन पे बात करेंगे सारे अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू. बिल्कुल, आपने जिस स्टैट की बात की, स्टैट आपकी जरा स्क्रीन के ऊपर लेकर आते हैं, इसके ऊपर जरा नजर डाल लीजिए दोस्तों. दिस इज इंपॉर्टेंट टू शेयर दिस नाउ. वर्स्ट इकॉनमी इन द 20th ओवर इन एचबीएल पीएसएल. मिनिमम जिन्होंने पांच ओवर्स कराए हो, अनवर अली इसमें राइट ऑन टॉप है. ही इज द वर्स्ट. ही बोल्ड 59 बॉल्स इन द लास्ट 5 ओवर्स, 149. लुक एट दैट इकॉनमी. एंड फहीम अशरफ आल्सो देयर. दीज आर ऑल द वर्स्ट बॉलर्स बाय द वे. ये सारे ऐसे बॉलर हैं आप देखें कि जो रेगुलरली नहीं करते 20वां ओवर, चार ओवर भी नहीं करते. कोई मैच फंसा है, बॉलर नहीं बचा, तो अचानक उनको आखिरी ओवर करना पड़ गया. इतने क्रूशियल मैच में अगर ऐसे होगा, ये शादाब ने भी उस दिन किया, 20 रन हो गए दो मैचों में लगातार हो गया. तो ये आपको पहले देखना है कि भाई मेरे मेन बॉलर कौन से जिनके ओवर मुझे बचाने हैं. एटलीस्ट 20वां, 19वां और 20वां ओवर मेरे मेन बॉलर करें. करना 10वें ओवर में, आपने ये 15वें 16वें में डिसाइड नहीं करना. बिकॉज अगर मज़हर अबानी 17th ओवर किया उसने, अगर वो ना करता, अगर अनवर करता, तो शायद गेम 19-20 ओवर तक जाता ही ना. ऐसे ही है, वो आगे तक नहीं जाता. हफीज, एक चीज़ और भी मैं पूछना चाहता हूँ. आखिरी ओवर में रदरफोर्ड ने दो बड़े ज़बरदस्त छक्के मारे थे अनवर अली को. अनवर अली मिस किए अपनी लाइन दो दफ़ा, एनी गॉट हिट. उसके बाद उनको लगातार यॉर्कर पे वो बीट हुए हैं बार बार. आई मीन वट वॉज ही ट्राइंग टू डू? लग नहीं रहा था, स्लाइस करना चाह रहे थे थर्ड मैन की तरफ, जो एवेंचुअली इस पर उन्होंने दो रन लिए वो यही हुआ है. वट शुड हैव बीन डन? ही कुड हैव डन समथिंग डिफरेंट देयर. नो, आई थिंक इससे बेहतर रदरफोर्ड नहीं कर सकता था. आई थिंक ही बैटेड एक्सेप्शनली वेल. देखें, सेकेंड लास्ट ओवर में लास्ट बॉल के ऊपर दो रन्स थे, उन्होंने दो रन्स नहीं लिए बिकॉज ही हैड दैट कॉन्फिडेंस कि मैं ये मैच खुद फिनिश करूँगा. So I think whatever he did, he did absolutely fine for the Quetta Gladiator, and also as a player, I think he controlled the game and he trusted on his own ability. लेकिन आप ठीक कह रहे हैं कि उस बॉल को वो rightly अगर वो punch करते extra cover की तरफ, तो वो एक बेहतर option थी. लेकिन आज के game के अंदर अगर हम करें, जिस तरीके से उन्होंने control किया पूरे game को, जब Jason Roy और Rally Rosso, जी जी बिल्कुल, I think his idea was right. He wanted to place that ball towards this area where he plays the last ball. लेकिन मैं समझता हूँ कि रदरफोर्ड ने जैसे सेंसिबली और अपने पे ट्रस्ट करके इस मैच को फिनिश किया, आपको बहुत कम ऐसी मिसालें मिलेंगी. सो आई ऑल प्रेज. और ये अगर आप दूसरा रन देखें, तो बेसिकली वो करना क्या चाह रहे थे, जो अकील को वो रोक रहे थे, जस्ट टू गेट द स्ट्राइक बैक, मैं जब तक ना पहुंचूं तुमने नहीं निकलना. लेकिन जैसे उन्होंने सेंस किया कि थ्रो लेट है और कोई नहीं खड़ा हुआ, तो उसने फौरन इशारा किया है कि रन Right. दूसरा हो सकता है, मैं तो पहुंच ही गया हूं, तुम दौड़ो दूसरा कर लो. Right. तो अंदाजा करें कि एक टीम की वहां पे गेम अवेयरनेस या वो जो आप प्रेजेंस ऑफ माइंड कहां पे, और वो कितना गेम के इन हुआ. ये दोनों वेस्ट इंडियन T20 स्पेशलिस्ट हैं, दे प्ले ऑल ओवर द वर्ल्ड. सो डू आवर प्लेयर्स मैन. अब गेम अवेयरनेस, सिचुएशन अवेयरनेस ये कोच नहीं बता सकता. ये आपने खुद सीखनी है. इसे चलाकी कहते हैं या यू नो जो भी कहते हैं, स्मार्ट होना, बी ऑन द बॉल ऑल द टाइम, यू नो, कीपिंग योरसेल्फ फोकस्ड बॉल पे. जब ऐसी सिचुएशन हो, जब आपको पता है कि इस प्लेयर को अब स्ट्राइक वापस नहीं देनी, तो पहली चीज हमेशा जब भी कोच कोई भी बताता है, बॉलर बॉल करता है तो आप फौरन उसको बताते हैं कि आफ्टर डिलीवरिंग द बॉल यू आर अ फील्डर, यू हैव टू जस्ट गेट बैक टू द स्टंप्स. ये बताने की जरूरत थोड़ी है जी. बिल्कुल, ये इसको जाना. अब हुआ क्या, क्योंकि कीपर बीच में खड़ा है, वो अपने कीपिंग एंड पे नहीं आ रहा, तो अनवर हैज टू बेसिकली रश टू कीपिंग एंड, और उससे फिर दूसरा एंड भी खाली हो गया. कीपर कहां खड़ा है वो बताइए. जस्ट ही स्टॉप देयर, वेयर ही शुड बी ऑन द स्टंप्स. ये जो मिड विकेट वाला फील्डर है, इसको इधर को आना चाहिए था. नहीं, असल में मिड विकेट इस वक्त जो है उन्होंने डी पे लिया हुआ था. लेकिन मुझे लगता है कि जो सबसे बड़ी गलती है वो कीपर की है. इफ ही कुड मेक दोस 15 यार्ड्स अपनी जगह पे होता, तो बॉलर अपनी जगह पे वापस आ जाता. आई थिंक फ्रॉम
टू बी ऑनेस्ट कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था ये भागेंगे, बड़े आराम से खड़े सारे, बट ऑलवेज एक्सपेक्ट द अनएक्सपेक्टेड, बिल्कुल। और आई थिंक इतने, जैसे आपने कहा कि T20 के एक्सपीरियंस साइड्स हैं जितने, लेकिन हो सकता है फिर भी ये मैच हार जाते, हो सकता है कि आखिर बोल पे एक स्किल, लेकिन द ऑप्शन were in their hands, haan, they basically couldn't grab that. They couldn't grab that. That was very sad. Let's start off now. Batting pe struggle kiya Karachi Kings ne. Jee, batting is issue. Three logon ne 37 kiya, 25 gendon pe Vince ne. मोहम्मद नवाज ने 28 किया 19 गेंदों पे और 25 किया है आके अनवर अली ने लकीली इन दी एंड 14 गेंदों पे 178 के स्ट्राइक रेट से, तो एक रिस्पेक्टेबल टोटल हुआ। हालांकि जिस तरह ये स्टार्ट हुए थे, ये 2 for आई थिंक विकेट पहली तो गिर गई उसकी कप्तान की जल्दी, अच्छा गेंद किया कील ने, वो कप्तान को शान को ऑल शॉट सीखनी पड़ेगी ऑफ स्पिनर, लेग स्पिनर के खिलाफ, किसी के खिलाफ हट के एक्स्ट्रा कवर ऑल द टाइम नहीं लेगी, हैज टू इधर को निकले इधर को मारे, अगर वो ये वाला ऐसे कर रहा है तो मैं इनसाइड आउट मारे खड़े खड़े हट के ऑल द टाइम, अब सबको पता है इसकी गो टू शॉट है, अगर फंसा स्पिनर को हटेगा और एक्स्ट्रा कवर जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही, वी गोना टॉक अबाउट द कराची किंग्स बैटिंग, बट आफ्टर दिस ब्रेक स्टे विद अस। Right, folks, welcome back to the Pavilion. मैं फखर आलम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स आर कंटिन्यूड कवरेज ऑफ द एचपीएल पीएसएल सीजन 9। अब से थोड़ी देर पहले नेशनल स्टेडियम के अंदर मैच हुआ, कराची किंग्स ने बड़ी फाइट बैक की, मगर अनफॉर्चुनेटली क्वेटा ग्लैडिएटर्स टुक दैट गेम अवे फ्रॉम देम, एंड व्हाट एन इनिंग्स बाय रदरफोर्ड। मेरे साथ इस वक्त पवेलियन में मौजूद चार बेहतरीन क्रिकेट एक्सपर्ट्स एनालिस्ट, आई हैव गॉट अजहर अली, आई हैव गॉट मोहम्मद हफीज, आई हैव गॉट मिसबाह उल हक एंड वसीम अकरम, ऑल फोर आउटस्टैंडिंग। वसीम, यू नो आई थॉट एट वन स्टेज वी ऑल वाचिंग द गेम टुगेदर व्हेन क्वेटा वर 5 for 89 in 12.1 overs, Russo out हुआ, मैं कहा ये तो गया पाकिस्तान, ये आराम से, ये बिल्कुल फंस गया था। But Vaseem, let's start with the Karachi batting first, right? आप अभी शान मसूद की बात कर रहे थे कि शान मसूद को थोड़ी सा अपना जो है वो पोर्टफोलियो शॉट्स का बड़ा करना पड़ेगा, ज्यादा उसमें कुछ स्पिनर के खिलाफ यार, उसका बड़ा क्वाइट, आज भी आपने देखा वो कैसे आउट हुए, आपकी स्क्रीन पे भी अभी दिखा रहे हैं साथ में हम लोग, बट इट वॉज डिसअपॉइंटिंग। Yeah, it was, and this is he has 85 runs, 81 runs in this PSL, averaging 16.20, the lowest for him in any year of PSL, and that's his sixth PSL. So pressure to mount ho raha hoga as a captain, as a opener, as a batter. Ye dekhiye, ab room diya is pe bhi. Ab ये फिर रूम दिया और ये बॉल उसने वो जो नॉर्मल करता है खूबसूरत सीम के साथ करता है जो लेफ्ट हैंडर को बाहर निकलता है और ये वो मिस कर गया। और अब सब ऑपोजिशन को पता है कि अगर फंसेगा स्पिनर से ये रूम देगा, यूजली निकलता भी है ये ऑफ स्पिनर को, अभी वहाँ नेथन नायल को टेस्ट क्रिकेट में निकल के भी इसने दिए हैं, बट T20 में खड़ा होके रूम देता है और इधर जाता है, अब सबको पता है, यहाँ उसको फॉलो करते हैं या इस तरह का वो गेंद कर देते हैं। उसके बाद बैट्समैन, सॉरी, अब तीनों टॉप बैट्समैन बैठे हैं, एज अ बैट्समैन जब आपके पास वन गो टू शॉट हो, प्रॉब्लम तो होती है ना इस फॉर्मेट में। जी बिल्कुल, इस फॉर्मेट में आपको ज़्यादा मसला होता है, आप टेस्ट में कवर कर जाते हैं क्योंकि वहाँ पर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है और आपकी एग्जीक्यूशन किसी वक्त भी हो सकती है, लेकिन इस फॉर्मेट में आप वो जो जैसे एज ए बॉलर आप प्रेडिक्टेबल नहीं हो सकते और एज ए बैट्समैन आप लिमिटेड नहीं हो सकते, तो ये दोनों ऐसी चीजें हैं जिसमें आपको अपने स्किल्स को एनहांस करना होता है। उसके बाद टिम सैफर्ट और जेम्स विंस की एक छोटी सी अच्छी पार्टनरशिप लगी, बट देन केम अलोंग a man called Usman Tariq and put the brakes on everybody. I saw him first time. I know. Very impressive. फिर वो बड़ा सार्नल हो ऐसे थे फाइनली तो मैं एक ही चीज कह रहा था कि इस टाइम तो हमारे जितने भी बैट्समैन देख रहे होंगे ना जो 5-5 आउट हुए हैं उनसे यहाँ पर टूर्नामेंट वो यही कह रहे होंगे असी कले नहीं जनाब इतने सारे यार मिसबा ने गा के सुनाया है तो बड़े अच्छा है मिसबा कले नहीं जनाब इतने सारे सारे ने करा जब होवेगा हिसाब वो कह रहे ऐसी नहीं सी उन्होंने भी नहीं समझ आ रही नॉट ओनली देम बट इट वाज अ गुड पार्टनरशिप बिटवीन विंस एंड साइफर्ट समझता हूं कि दे वर एक्चुअली 20 रन शॉट अगर आज मैं बात करूं जिस दिन इनको स्टार्ट मिला आई थिंक द पिच वाज 180 पिच लेकिन दे मिस दैट मिडल ऑर्डर क्लैप समझ लें मलिक कुडंट गेट गोइंग दैट वाज द रीजन आई थिंक दे कुडंट गेट दैट 180 आज फिर उन्होंने ये पावर प्ले में मिस पावर प्ले में आज फिर उन्होंने 15 डॉट बॉल्स खेली हैं बट दीस गाइस वर लुकिंग 61 एट वन पॉइंट व्हेन विंस एंड साइफर्ट वर गोइंग इट लुक लाइक ये तो 180 185 आराम से लगेगा दे वर 61 फॉर वन एंड फर्स्ट 6 ओवर्स आई थिंक वो वही फर्क पड़ा कि जैसे ही पावर प्ले के बाद स्पिनर आए हैं और उस्मान तारिक
तो कोई क्लू नहीं था इनके पास कि कैसे खेलना. वो इतना बड़ा फर्क डाल गए चार ओवर्स में, 16 रन्स, दो विकेटें आए थे. और वो ये पहला, ये जरा देखें, ये पहला ओवर जी, ये देखिए, दिस इज हाउ इट वेंट डाउन. सीधा ही बॉल बीट हो गया, ये वाज डेफिनेटली हिटिंग विद. और ये इनका जो कैरम बॉल कहते हैं वो करते हैं, डिफरेंट है थोड़ा. पॉज बड़े अरसे बाद देखे मेरे किसी बॉलर करते हुए मिस्बा. उफ, दिस जस्ट फैंटास्टिक बॉलिंग एंड दिस वन. It was just fabulous. Actually, जो बैट्समैनों से बात हुई है वो यही है कि पिक होना या ना होना एक डिफरेंट चीज़ है, लेकिन ये जो आगे रुक जाते हैं उसकी वजह से बिल्कुल ही बैट्समैन एकदम से मोमेंटम जो है ना पूरा आपका ब्रेक हो जाता है. बिल्कुल ऐसे ही है. It was just इसको जितना देखा है, इसको जब तक आप एज ए ऑफ स्पिनर नहीं खेलेंगे, यस गेंद बाहर भी निकालते हैं, लेकिन मोस्ट इनकी जो विकेट्स हैं वो स्टंप लेग बिफोर या बोल्ड होती हैं. आई थिंक कि आपको डिसाइड करना है आप कौन सा वाला, अगर आपको पिक नहीं हो रहा तो आप कौन से बॉल पे ज़्यादा फोकस रहेंगे. तो आई थिंक क्रीज में रह के इसको एज ए ऑफ स्पिनर खेलें, दूसरा हो जाए अगर स्लिप खड़ी है, यू नो आप जो मेन बॉल है इसका उस पर आप डिसाइड करें, इस पर हमने विकेट नहीं देनी. दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो इनके गेंस खेले हैं मोस्टली, क्योंकि पेशावर में क्लब क्रिकेट खेलते हैं तो वहाँ पर रन होते हैं इनको, स्लॉग स्वीप एक ऐसी ऑप्शन है जिस पे ये ऐसे बॉलर फंसते हैं कि जैसे आई लेवल से अबव जाता है बॉल, अगर आप उसको लेंथ पे पहुंच के विद द स्पिन जाते हैं तो वो एक ऐसी ऑप्शन है जिसके बाद अभी भी हमने देखा कि जिसने भी इनके अगेंस्ट रन्स किए यहाँ पे भी लीग में भी, इवन शायद अफरीदी आफ्टर लॉन्ग टाइम खेले, उन्होंने इनके खिलाफ़ रन्स किए, इनको सेटल डाउन नहीं होने दिया. जब आप इनको ये खेलना शुरू हो जाते हैं ना, यू आर गेसिंग कि बॉल किधर जा रहा है और आप यूं यूं कर रहे हैं, देन बड़ा मुश्किल है इनको खेलना. वो थोड़ा सा स्पिन होता है और ज़्यादा लेग बिफोर होते भी इसीलिए हैं कि वो सिर्फ बैट को बीट करता है और स्टंप्स को हिट करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. तो या तो आप अंडर प्रेशर करें, कोई ना कोई रिलीज शॉट हो आपके पास, जब नहीं है तो देन यू आर अ सिटिंग डक, किसी भी बॉल पे आपको ले जाएंगे. वसीम मोहम्मद नवाज़ ने आज फिर एक यू नो एक इनिंग्स की बुनियाद रखी, बट यू नो जस्ट व्हेन इट लुक लाइक ही हैज सेटल्ड इन एंड ही इज गोइंग टू मेक अ बिग इनिंग्स, इट वाज येट अनदर डिजास्टर. सो पहले उनका कैच ड्रॉप हो चुका था, बट इट वाज द सेम थिंग ओवर अगेन फॉर हिम. यार मोहम्मद नवाज को हम पिछले कोई कम अज़ कम ये नौवा PSL है, ये पहले PSL से है पाकिस्तान टीम के साथ भी, इसको 10-12 साल हो गए हैं. ही स्टार्टेड ऑफ वेल, ही गॉट टू 28 of 19 विद 4 बाउंड्रीज एंड देन जस्ट प्लेड अ शॉट, फिनिश नहीं कर पा रहे गेम. और इनका टैलेंट है, आए भी नंबर 5 पे बैटिंग करने हैं, प्रॉपर उनको चांस दे रहे हैं कि भी तुम 5 पे जाओ, लंबी बैटिंग करो, पावर हिटर नहीं खेल रहे, तुम खेल रहे हो कि जहाँ पार्टनरशिप चाहिए ज़रूर. और ये सेट हो गया था, शॉटें भी अच्छी मारी हैं जी, बट उसके बाद मोमेंट ऑफ मैडनेस जिसे कहते हैं इसको आता है कभी ना कभी, राइट, फील्डिंग में भी आता है और बॉलिंग में भी आता है मोमेंट ऑफ मैडनेस. बिल्कुल आता है. इसलिए कि उनको ये जो बैट इसने जमीन पे मारा ना जी, पिच पे, एक तो मैं यंगस्टर से इसके ऊपर बात ये करना चाहता हूँ कि ऑलवेज रिस्पेक्ट द गेम. कभी भी इस तरह की चीज़ें, आई एम श्योर कि बहुत से लोगों के ये हीरो होंगे, उनको कॉपी करते होंगे, लेकिन डोंट कॉपी एनीथिंग लाइक दिस. और भी कुछ प्लेयरों को मैंने देखा है कि उन्होंने अपनी गलती का गुस्सा हेलमेट पे उतारा है, बल्ले पे उतारा है, डोंट डू दैट. तो दिस इज़ समथिंग आई थिंक के नमाज को वो जो बल्ला ज़मीन पे मारा, एक अद्धा बल्ला दोनों एक्सपीरियंस कैंपेनर्स हैं, दोनों ने एक मैच जितवाया भी है कराची किंग्स को इस HPL PSL के अंदर, बट दोनों के दोनों आज जो हैं वो यंग अबरार अहमद के हाथों जो हैं वो आउट हुए. मस्ट गिव क्रेडिट टू शोएब, तो आई थिंक फ्रस्ट्रेट होकर उसने शॉट मारी है. मुबारक टू इबरार, ही बोल्ड ब्यूटीफुली 3 for 31 इन हिज 4 ओवर्स एंड दैट टू, आई मीन वो 20 गेंदे खेल चुका था और सिर्फ 12 रन किए थे, तो वो प्रेशर था. तो उसकी गो टू शॉट यही है कि निकल के मारता है, और स्पिनर को बहुत अच्छा खेलता है शोएब मलिक, नो डाउट. बट टुडे इट वाज इब्राज डे, ही बोल्ड ब्यूटीफुली और प्रेशर रखता गया, बढ़ता गया, फिर उसको शॉट मारनी पड़ी, वो मिडल नहीं हुई मिड ऑफ पे. ये देखिए बड़ा आसानी से कैच हो गया, सो प्लान वर्क फॉर क्वेटा एंड इब्रार के. इनको शुरू में हमने
बिला वजह की इजी सिंगल्स नहीं देनी। बिल्कुल ऐसे ही है। फिर पोलार्ड की बात कर लेते हैं। पोलार्ड ने अब्रार को पहले एक ओवर में जो है वो बड़ा जोरदार छक्का भी मारा था, जिसके बाद अब्रार काफी परेशान नजर आए, बट देन ही मेड अ ग्रेट गुड कमबैक। अब्रार वैसे ही शक्ल से परेशान लग रहा है, दैट्स हिज एक्सप्रेशंस। ओके, सो वेल ही लुक्ड रियली परेशान आफ्टर दैट सिक्स, एंड आई थिंक जब पोलार्ड बैटिंग कर रहा हो तो कोई भी स्पिनर हो वसीम, आई थिंक उस स्पिनर का अंदर से दिल जो है वो धक धक कर रहा होगा। प्री मैच में याद हो तो मैंने इन तीन बॉलर्स के बारे में कहा था कि क्वेटा की इस कंडीशन में कराची के अंदर ज्यादा बेहतर आपको बॉलिंग साइड इसलिए नजर आएगी कि तीनों स्पिनर चार चार ओवर करने वाले हैं। बिल्कुल, दे आर नॉट नॉन रेगुलर, दे आर बेसिकली अ प्रॉपर स्पिनर्स, और वो उनकी स्पेशलिटी की वजह से इस मैच के अंदर ग्रिप कर सकते हैं। और आज पूरे मैच में जो सबसे ज्यादा इंपैक्टफुल रहे वो स्पिनर रहे, और स्पेशली क्वेटा की तरफ से कंट्रोल किया गया। फास्ट बॉलिंग आई थिंक वॉज नॉट अप टू द मार्क, स्पेशली सुहेल हान, वी वर ऑल एक्सपेक्टिंग कि वो आएंगे और एक एक्सपीरियंस अपनी अपनी बॉलिंग करेंगे। आखिरी ओवर अच्छा किया, पहले तीन ओवर वॉजन गुड, लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है कि जो तीनों स्पिनर्स हैं दे परफॉर्म वेरी वेल फॉर द क्वेटा ग्लेडिएटर। हालांकि एक्सक्यूज मी, हमने सुबह बात भी की थी कि क्वेटा के पास सिर्फ दो फास्ट बॉलर हैं, किसी एक को मार पड़ेगी तो क्या करेंगे, बट स्पिनर्स ने वो जो कमी थी वो पूरी कर दी। आई मीन तीनों को मिला के देखा जाए, अपार्ट फ्रॉम अकील हुसैन ने 34 रन दिए, दो विकेटें, इब्रार ने 31 रन दिए, तीन विकेटें, और उस्मान तारिक पिक ऑफ द बॉलर्स फॉर मी इज 4 ओवर 16 फॉर 2 went to spinners. देखिए असल में हम शुएब मलिक की बात कर रहे हैं और कैम पोलार्ड की बात कर रहे हैं, जब रेगुलर नॉर्मल कन्वेंशनल स्पिनर बॉल कर रहे होते हैं तो एक चीज़ ही कि आप जो इनकी स्ट्रेंथ है डाउन द ग्राउंड आप रन कर सकते हैं, लेकिन जब इस किस्म के मिस्ट्री स्पिनर्स आते हैं तो आपको पता नहीं कि गेंद किस तरफ स्पिन हो रहा है, देन इट्स डिफ़िकल्ट टू जस्ट हिट देम डाउन द ग्राउंड। फिर आपको स्केयर ऑफ द विकेट जो आपकी चीकी शॉट्स हैं, रिवर्स स्वीप है, स्वीप शॉट है, स्लॉग स्वीप है, वो आपको हेल्प करती हैं, और ये दोनों ये शॉटें नहीं खेलते। इस वजह से राइटली जब वो लेंथ थोड़ी सी पुल करके उन्होंने वेरिएशन के साथ बॉल किया तो इवन शुएब को भी मुश्किल हुई, आके रोटेशन करने में मुश्किल हुई बड़ी शॉट खेलते हुए, और पोलार्ड को एक बॉल पीछे मिला उसने वो हिट की, लेकिन जैसे लेंथ अच्छी लेंथ से वो दोनों तरफ गेंद हुआ तो उनको आइडिया नहीं हो रहा था कि अब कौन सा बॉल हो रहा है और कैसे मैं इसको सामने हिट करूं। तो मुझे लगता है कि ऐसे स्पिनरों के गेंद्स आपको ये वाली शॉटें खेलनी पड़ेंगी रन्स करने के। अनवर अली का बड़ा जबरदस्त कैमियो था, उन्होंने बड़े अच्छे 25 रन किए 14 गेंदों पे, दो छक्के लगाए, 175 का स्ट्राइक रेट है। जस्ट टेक अ क्विक लुक एट हाउ ही वाज गोइंग अबाउट हिज बिजनेस, और बड़ी अच्छी ये एडिशन थी फॉर कराची किंग्स वसीम। बिल्कुल थी, बट ही प्लेज एज अ फिनिशर काइंड ऑफ अ क्रिकेटर, जिसने अपनी हिटिंग इम्प्रूव किया आखिरी तीन चार ओवरों में, मगर बॉलिंग में आप इसको दो से ज़्यादा ओवर नहीं दे सकते अनलेस अनटिल इट्स अ पिच या बॉल गज गज सीम हो रहा है, बिकॉज दो ओवरों में 28 दिया है इसने 14 की एवरेज, इज द मोस्ट एक्सपेंसिव बॉलर फ्रॉम कराची। आई मीन टॉकिंग अबाउट हिज इनिंग्स, ही गॉट सम शॉट्स, नो डाउट, फैंटास्टिक, दिस वन वाज इनक्रेडिबल, जो उसने छक्का मारा आखिरी गेम के में, ये वाला, दैट वाज जस्ट ब्यूटीफुल, इट्स अ वेरी डिफिकल्ट शॉट टू प्ले। मैं ज्यादातर पर समझता हूं कि इनको नंबर 5 के ऊपर खिलाना चाहिए, नंबर 5 और 6 के ऊपर, आफ्टर पोलार्ड, अगर पोलार्ड पहले जाते हैं ठीक है, एंड ही गॉट ऑल द कैपेबिलिटी टू प्ले एज ए मिडिल ऑर्डर बैट्समैन, नॉट एज ए लोअर मिडिल ऑर्डर, proper middle order ke taur par jab bhi aap inko khilayenge he will perform better. All right, with that folks, we're going to take a break in on the pavilion, but when we come back there's more on the other side, stay with us. All right, welcome back to the pavilion, main Fakhran, aap dekh rahe hain sports, our continued coverage of the HPL PSL season 9, aur hum baat kar rahe the Quetta Gladiators aur Karachi Kings se muqable ki, jo Quetta Gladiators ne jeet liya hai. Karachi Kings ki batting ke hawale se guftugu ho rahi thi ab se kuch der pehle, before the break, with me in the pavilion I've got Azhar Ali Azhar Ali, Mohammed Hafeez, Mizbah ul Haq and Wasim Akram. Baat karte hain janab ab Quetta Gladiators ki batting ki. वसीम, द स्टार्टेड ऑफ जेसन रॉय जो है वो उन्होंने मिस सेंचुरी तो जरूर काटी है, लेकिन वो ऑन एंड ऑफ उन्होंने कोशिश बड़ी की है आज आउट होने की अपनी इनिंग्स में, थ्रू आउट रन आउट होने रन आउट काफी कोशिश की है। और पहले तो मैं बात कर लूँ क्वेटा की फील्डिंग की, फिर उनकी बैटिंग। जी जी, जरूर जरूर जरूर। अब हमारे पाकिस्तान के मेन प्लेयर हैं साउथ शकील, दो कैच ड्रॉप किए उन्होंने, कैच ड्रॉप होते हैं, आई अंडरस्टैंड, इट्स ओके, बट नॉट एवरी गेम। You South is a young guy playing for Pakistan, looking good, a good player. Make sure club cricket khelo, first class khelo, PSL khelo,
पाकिस्तान खेलो, टेल योर कैप्टन यू वॉन्ट टू फील बैकवर्ड पॉइंट, यू वॉन्ट टू फील हॉट स्पॉट्स, डोंट हाइड. जब छुपोगे तो प्रेशर में ऐसे इजी कैचेस ड्रॉप. बट वसीम, ये जो आज दोनों कैचेस साउथ शकीर ने छोड़े हैं, हम लोग लाइव देख रहे थे सारे के सारे, दे वर्न डिफिकल्ट कैचेस एट ऑल, दे वर स्टैंडर्ड कैचेस. क्यों मिसबा जी? बिल्कुल, आई थिंक ये पहला वाला देखें, बिल्कुल रेगुलेशन कैचेस, रेगुलेशन कैचेस. ये देखें स्लो मोशन में भी देखें आप, ये जिस तरह प्रैक्टिस कोई करवाता है ना नॉकिंग में आपको स्लिप की या उसकी, उस तरह का ये कैच था. एंड देन दिस इज अ रेगुलेशन बाउंड्री कैच. दैट could have been the game. जो एंड पे देखे ना 25 रन वो कर गए हैं, ये कितने वाइटल रन थे, यहाँ पे आपकी गेम चली जाती. तो इससे यही लेसन है ना मिसबा, हफीज एंड अदर सब यंगस्टर्स को, जो भी फर्स्ट क्लास खेलते हैं, ये कप्तान पाकिस्तान टीम में आके आपने फील्डिंग नहीं सीखनी, ये मोहल्ले की टीम नहीं है, ये सीख के आनी है. आप फर्स्ट क्लास में मेक श्योर करें अपने कोच को, कहेंगे मुझे हॉटस्पॉट पे खड़ा करें, बजाय के शॉर्ट फाइन लेग पे जाके छुपेंगे. फील्डिंग इज ऑल अबाउट इंटेंट एंड एटीट्यूड एंड ऑफ कोर्स फिटनेस. ये तीन चीजें होगी आपकी फील्डिंग ठीक रहेगी मोस्ट ऑफ द टाइम. एक क्रिकेट के गेम में आप थोड़े स्किलफुल कम हो सकते हैं इन योर बैटिंग एंड बॉलिंग, लेकिन आप बुरे फील्डर नहीं हो सकते. क्योंकि जब आप बुरे फील्डर होते हैं आप पूरी टीम के ऊपर इंपैक्ट डालते हैं. Exactly. क्योंकि मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि एज ए प्लेयर, एज ए बैट्समैन आप स्कोर नहीं करते, आप एज ए बॉलर अगर अच्छे ओवर नहीं करते यू ओनली डैमेज योर सेल्फ. लेकिन जब आप एज ए फील्डर बुरी फील्डिंग करते हैं यू डैमेज होल टीम. और मैंने ये भी कहा है बड़ी दफ़ा, आप लोग भी साथ थे, कि कोचिंग में सॉरी बैटिंग में टैलेंट चाहिए, बॉलिंग में टैलेंट चाहिए, फील्डिंग में सिर्फ मेहनत चाहिए भैया और इंटेंट चाहिए. गुड, वेरी गुड पॉइंट. ये हुआ है एंड वी होप साउथ शकील इज और हो रहा है यार, रेगुलर हो रहा है और ये साउथ से बार-बार हो रहा है, सो वी आर होपिंग. मेरे ख्याल मोस्टली पाकिस्तानी प्लेयर कैच छोड़े हैं इस पूरे पीएसएल के अंदर. आप कैचेस निकाल लें, 90% जो कैच छोटे होंगे वो पाकिस्तानी प्लेयर्स होंगे. कैचेस ड्रॉप होते हैं, वी अंडरस्टैंड दैट, मगर नॉट कभी इतने ज्यादा, कभी कभार वाली बात है ना. अदरवाइज द फेमस सेइंग कैचेस विन मैचेस एंड साउथ शकील एंड कोस्टल. अगर आप मैच का डिफरेंस देखें आज कराची को भी, कराची की फील्डिंग ले डूबी. अभी इससे बात करेंगे बिकॉज़ वी आर गोना टॉक अबाउट क्वेटा ग्लैडिएटर्स बैटिंग एंड उस पे हम लोग उनकी बॉलिंग और फील्डिंग दोनों की बात करते हैं. जेसन रॉय, बेहतरीन इनिंग्स आपकी स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आएगी. उन्होंने फाउंडेशन रखी आज इस चेस की फॉर क्वेटा ग्लैडिएटर्स, बट ही वाज लिविंग डेंजरसली अजर टू डे थ्रू आउट द इनिंग्स. बिल्कुल, एक ये भी कैच था ऑब्वियसली स्टफ, टॉल गाय है मुजर अबानी, वो एडजस्ट नहीं कर पाए. उसके बाद नवाज को जिस तरीके से उन्होंने खेला, अंडर प्रेशर किया. साउथ हालांकि लेफ्ट हैंडर है लेकिन उस तरीके से बॉल नहीं मिडल कर पा रहे थे उनके अगेंस्ट, लेकिन अटैक करने के बाद जो है उन्होंने तेज़ी से रन्स बनाए. और आई थिंक जेसन रॉय व्हेन ही गेट्स गोइंग ही इज़ वेरी हार्ड टू स्टॉप. और एक जहाँ तक बात है कि इनका स्टैट जो है अगेंस्ट ऑफ स्पिनर वो कुछ इतना अच्छा नहीं है, ये एक ट्रिक भी कराची ने मिस किया. जैसे ही सुबह से कह रहा था कि इसका ट्रैक ऑफ स्पिनर के खिलाफ अच्छा नहीं है, द मिनट ऑफ स्पिनर केम ही गॉट आउट. वेल डन मिसबा. इसका और इवन जेसन रॉय का भी इतना अच्छा नहीं है अगेंस्ट ऑफ स्पिनर. जेसन रॉय सॉरी एलेक्स हेल्स का. नॉर्मली हम क्या करते हैं कि हम यही जनरल हम उस पर चले जाते हैं, राइट हैंडर है, बड़ा ये बड़ी शॉट है मारता है तो इस पे ऑफ स्पिनर नहीं लगाना. बट व्हेन द बॉल इज इन टू हिम इधर वो रूम चाहता है, थोड़ा सा इधर बॉल आता है देन ही इज़ वेरी डेंजरस. इसीलिए आप देखें नवाज को भी जो शॉट उन्होंने मारी है वो नीचे उतर के मारी है ताकि एक्सटेंशन ऑफ द आर्म्स उसको मिले. और नवाज ने गलती ये की कि नवाज उस टाइम पे बिल्कुल उसकी आग में बॉल कर गया जहां वो चाह रहा था कि मुझे यहां पे बॉल. बिल्कुल, बहुत बड़ी वजह है मेरे, मैं पर्सनली देखता हूं कि जिस जो सेटअप है उनका वो बहुत साइडवेज है, उनके दोनों पांव बिल्कुल पॉइंट की तरफ, यूजुअली अगला पांव खुला होता है. हाँ, हाँ. इसके दोनों पांव जो हैं वो पॉइंट की तरफ पॉइंट कर रहे होते हैं जिसकी वजह से शायद उसको ऑफ स्पिनर पे मसला होता है. ही लाइक्स विथ, ही लाइक्स बॉल गोइंग अवे फ्रॉम हिम. फास्ट बॉलर के अगेंस्ट भी हमेशा जो हम इंटरनेशनल क्रिकेट में भी टारगेट करते थे, व्हेन यू बॉल इनटू हिज बॉडी ये वेस्ट हाइट जो नॉर्मली किसी और बैट्समैन को करें तो फ्री भी होती है और आराम से चौके लगते हैं, वहाँ पे इनका स्ट्राइक रेट कम है. बिल्कुल ऐसे ही है. I mean, he's averaging 40 plus in PSL so far, so he loved these pitches. Yes. He's a dangerous player, no doubt about no, it. No question about it. लेकिन जो pull shot भी वो मार रहे हैं, उस पे भी वो room दे रहे हैं अपने आप को, अपनी जगह पे खड़े होके नहीं मारी, ताकि उनको extension of the arms पूरी मिले. Absolutely. ख्वाजा नाफे, आज आप कह रहे थे कि ही नीड्स टू अंडरस्टैंड द गेम एंड यू नो कि किस तरह है, लेकिन आज फिर उन्होंने जो है वो दो रन किए और फिर उसके बाद शॉट मार दी, यू नो एंड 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 कुडंट क्लियर द बॉल.
मज़ीद लर्न करने की ज़रूरत है जितना उनको मौके मिल रहे हैं. लेट हिम प्ले बिकॉज टू अर्ली टू मेक टू मैनी थिंग्स अबाउट लाइक थाट्स अबाउट हिम, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इनको बहुत ज़्यादा लाइक हाईली रेट करना चाहिए. ही इज़ अ वेल टैलेंटेड प्लेयर, लेकिन इतनी जल्दी ये सोचना कि ये पाकिस्तान टीम के लिए रेडी है, आई थिंक इट्स टू अर्ली. बट यस, ही इज अ गुड प्लेयर, ही इज अ गुड प्लेयर. पीपल आर, पीपल माइट बी सेइंग, बट मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि यू नो दिस वाज अ टाइम ही कुड हैव यू नो डिलीवर्ड द गुड्स एंड द शॉट वाज ऑन, नो क्वेश्चन अबाउट इट. बट उससे देखें, सात आठ बॉल लिए उसने और ये पहला ही बॉल था जो जोन में आया उसके और उसने फिर मारा. और यू नो एट टाइम्स देखिए, मुझे लगता है कि मजीद इनको खेलने दें वो उस लिहाज से ठीक है, लेकिन आई थिंक टुडे अगर देखें उनके पास इतने प्लेयर्स हैं, ही नीड्स टू टेक प्रेशर ऑफ फ्रॉम द मेन गाय जेसन रॉय. सरफराज अहमद पे आ जाते हैं सर. हम सब बात कर रहे थे, मिसबा अभी कह रहे थे कि ये कराची की पिच है, ही इज वेरी फेमिलियर विद दिस पिच, विद दिस ग्राउंड, विद दिस सिचुएशन. बट एक दफा फिर सरफराज जो है वो आज फेल हुए हैं. सो स्पिनर से तो ऑडी ना तुनके पे आउट हुए ना, वही मैं कह रहा हूं. बट यू नो आई मीन ओके, मैच में स्वीप मारते हुए आउट हो गए, पिछली दफा स्पिनर को आउट करते हुए हो गए. सो व्हाट डू यू थिंक, इज ही आउट ऑफ फॉर्म और इज ही आउट ऑफ लक और इज ही मेंटली नॉट हियर, व्हाट्स गोइंग ऑन हियर? देखिए, पॉइंट ऑफ कंसर्न तो है क्वेटा के लिए इनकी फॉर्म. I'm not saying he is not capable anymore. He is still capable. लेकिन throughout देखा गया कि under pressure लग रहे हैं, उस तरह fluent नहीं लग रहे. जिस तरह इमन शान भी कराची के लिए इतना अच्छा फॉर्म में इस टाइम पे नहीं लग रहे, सरफराज का बहुत बड़ा कंसर्न है क्योंकि इनकी बैटिंग डीप नहीं है. अगर पाँचवें नंबर पे ये आ रहे हैं और इनकी जो बैटिंग है वो इतनी डीप नहीं है, तो इट मींस ही नीड्स टू परफॉर्म, अदरवाइज क्वेटा स्ट्रगल इन मेजर. आज भी देखें ऑलमोस्ट मैच है जी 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 जी, और पिछला मैच भी अगर देखें मुल्तान में जो खेल रहे थे ये, जिसमें इनको मैच जिताना चाहिए था वहाँ पर या कंट्रीब्यूशन करनी चाहिए थी, वहाँ भी आते ही आउट हो गए. तो आई थिंक लेकिन इसमें कराची की प्लानिंग को मैं दाद देना इसलिए चाहता हूँ कि उन्होंने स्ट्रेट अवे हसन को इनको शॉर्ट ऑफ लेंथ करने के लिए कहा, आगे बॉल नहीं किया, पहला बॉल किया वो लेट हुए, बिकॉज मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा सा शॉर्ट ऑफ लेंथ के ऊपर इनको थोड़े इश्यूज आ रहे हैं. और बहुत अच्छा हसन अली ने दो बॉल किए, एक बॉल उनके यहाँ पे लग के यहाँ सामने आ गया और एक जो ग्लव लग के जिसपे आउट हुए. तो आई थिंक वेल प्लान्ड बाय कराची किंग्स. या या, दैट वाज रियली वेल प्लान्ड बाय कराची किंग्स. सो ये पता नहीं, नॉट अगेंस्ट हिम, नॉट अगेंस्ट हिम. हां, मैं ये सोच रहा हूं जेसन रॉय की बैटिंग इन्होंने क्यों लगा दी है. अच्छा, ये पार्टनरशिप बटन लग गया अंदर, बेसिकली हसन अली की बॉलिंग, बेसिकली हसन अली की बॉलिंग दिखा रहा है, बेसिकली गुटखा पौधा खा लिया. मैंने बेसिकली वैसे ही कराची किंग्स का बटन दब गया. कराची किंग्स का बटन दब गया. तू ना जख्मों पे नमक छिड़क भाई, तेरी मेहरबानी है कि तू प्रेसिडेंट के दिल पे जख्म पे नमक छिड़क रहा है. ऊपर से स्टेडियम नहीं पहुंच पाए, उसके ऊपर बात करते हैं. वैसे जरा मैं पहुंच जाना था वैसे. हमें हम इस बल्कि इस मौके का फायदा उठाते हैं, अभी बात कर ही लेते हैं इसके ऊपर भी जल्दी से. इसके हम लोग जनाब, आपको पता है प्री मैच हमने आपको बताया कि हम लोग यहाँ से स्टेडियम जा रहे हैं. आज बड़े को प्लान हुआ था कि हम स्टेडियम जाएंगे. हमारा जनाब गाड़ियों का जो काफिला है वो निकला यहाँ से स्टूडियो से, एंड वी वर ऑन आवर वे टू द स्टेडियम. हम ज़्यादा दूर नहीं है स्टेडियम से, लेकिन फिर भी हमें 20-25 मिनट लगे सिर्फ हसन स्क्वायर तक पहुँचने में. उसके बाद हमें पता चला कि हसन स्क्वायर से नेशनल स्टेडियम की तरफ जाने वाला जो ब्रिज है वो बंद है. नॉर्थ अहमदाबाद से हमारे हसन स्क्वायर से अब ब्रिज पर जाना था, वो ब्रिज बंद है. उसके नीचे के जो बाईपास रोड है वो बंद है. हमने डाइवर्ट किया नीपा चौनंगी की तरफ, वहाँ से यू टर्न लेकर आए. एक तो वो जो मेट्रो है जो कि बनी चली जा रही है और बन के नहीं दे रही, उसकी वजह से आधी रोडें जो है वहाँ पे वो डग आउट है कम्प्लीटली, वो तो खुदी हुई पड़ी हुई है. फिर वो यू टर्न बनाकर हम वापस आए तो उन्होंने ये वाला कट भी बंद किया हुआ था. फिर हमें कहा गया कि सब्जी मंडी की तरफ से निकल के आप पीछे से होकर आगा खान हॉस्पिटल की रोड की तरफ से आए. व्हेन वी रियलाइज कि हमें कोई सवा घंटा डेढ़ घंटा लग गया है गाड़ी के अंदर, हम मिस कर जाएंगे मैच और हमें कवरेज करने के लिए देखना होता है. हम टीम वो देख तो रहे थे फोन के ऊपर अपने, सो वी डिसाइडेड टू टर्न बैक इनटू द स्टूडियो. हाउएवर बिफोर दैट उन्होंने जब हमें कहा कि आप आगा खान की तरफ से जाएं, तो हमारे कुछ दोस्त जो हैं वो आगा खान की तरफ से चले गए और वो भी मजीद आधा घंटा 40 मिनट वहां पे फंसे रहे बिफोर गेटिंग एनीवेयर क्लोज टू द स्टेडियम. सो नाउ आफ्टर व्हाट वी एक्सपीरियंस टुडे, आई फील फॉर कराची पीपल बिकॉज इट्स नॉट एन इजी थिंग टू वॉच अ क्रिकेट मैच इन कराची. आइडिया of a going to watch a match, cricket match or any sport event is to go with family, kids, have nice comfortable ride, easy poncho, wahan khane ka saman ho, bathroom saaf ho, lambi line na lagi ho, yahan wo exactly wo ho raha hai jo ke fans nahi chahte. So uske ek important cheez jo wahan pata chal raha tha aur baad mein baat ho rahi hai, wahan pe teen main hospitals hain.
जी मैं उसी पे आ रहा था मिस्बा, मतलब इमरजेंसी में किसी का मरीज हो तो यही उन्होंने कहा, जो उनको 40 मिनट लगे आगे, जो हमारी बाकी दो साथी गए थे उन्होंने जब हमें बताया कि वो आगा खान हॉस्पिटल की तरफ से वहां से आगे जब टर्न हुए, सो इट वाज अनदर 40 मिनट्स फ्रॉम देयर ऑनवर्ड्स, दे सेड देयर वाज जस्ट टू मच ट्रैफिक ऑन दैट रोड इटसेल्फ। चलो ये तो बात पक्की हो गई कि अब पता लगा कि कराची में मैचेस में लोग क्यों नहीं आ रहे, बिकॉज इट्स इम्पॉसिबल टू गेट टू द ग्राउंड। जी अगर आपके पास टिकट भी मौजूद हो, अगर आपके पास VIP वो पार्किंग के स्टिकर्स भी मौजूद थे, देयर वाज नो, ना किसी पुलिस वाले को पता था, हमने दो तीन जगह पे रुक के जो पुलिस वालों से जहाँ चौकी लगी किस साइड पे रूट है, उन्होंने कहा आप आगे से ट्राई कर लें, किसी ने कहा आप उधर से ट्राई कर लें, इट्स जस्ट रिडिकुलस। आई थिंक इट्स जस्ट वेरी वेरी डिसअपॉइंटिंग। आई थिंक द पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड नीड्स टू हैव अ वर्ड विद द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन, और जो ट्रैफिक पुलिस डिपार्टमेंट है कराची का, आपको प्लानिंग बेहतर करनी होगी, बहुत ही नाकिस प्लानिंग। Frankly speaking, हम ये बात सुनते रहे, हमने कोई वीडियो बना के जो ट्वीट किया मैंने और जो पोस्ट किया फेसबुक पे, उस पे बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो गए। एक ने लिखा मैं 15 मिनट वॉक पे रहता हूं, नहीं पहुंच सका कि मैं अपने वो लेकर चला हूं। फिर एक ने हमें लाहौर से भेजा है कि जी मैं लाहौर में जो अभी वीकेंड पे पैक्ड हाउस था उस पे ऊबर में मैं पहुंचा हूं लिबर्टी राउंड अबाउट तक, वहां से वॉक करके मैं 10 मिनट में पहुंचा हूं गेट पे जहां से मैंने अपना टिकट चेक करवाया, और 20 मिनट की क्यू के बाद 30 मिनट्स टू माय सीट, राइट। एक तरफ आपका वो भी बड़ा लॉन्ग, दैट्स आल्सो लॉन्ग वॉक, बट एटलीस्ट देयर इज अ प्लानिंग। और लोगों ने ये भी लिखा है उस वीडियो के नीचे कि ये कराची का स्टेडियम यहाँ से कहीं और ले जाए, बट एक दिन में तो नहीं ले जा सकते ना। अभी जो मसला है उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है, इसके लिए अगले साल आपका वो आपका आप कराने जा रहे हो चैंपियंस ट्रॉफी, वो कैसे कराएंगे चैंपियंस ट्रॉफी। एक्चुअली हुआ ये कि इस वीडियो के नतीजे में ना वसीम बहुत सारी चीजें अब वो टाइमलाइन के ऊपर आ गई हैं, जिसमें से लोगों ने स्टेडियम के अंदर जो ऊंची सीट्स हैं उनकी कंप्लेनें कर रहे हैं, जो वीआईपी के अंदर बॉक्सेस हैं यानी कि जो वीआईपी बॉक्सेस में ऊपर बैठे हुए वो कंप्लेन कर रहे हैं हमें छत नजर आती है, ग्राउंड कम नजर आता है, यू नो। सो लाहौर स्टेडियम में एक बिल्डिंग जो ड्रेसिंग रूम के सामने एक स्टैंड बना है बड़ा, आई थिंक वसीम और वकार का नाम भी है, उसके ऊपर बॉक्सेस हैं, उसके टॉप पे मीडिया का वो है, क्या कहते हैं उसको, मीडिया इंक्लोजर, प्रिंट मीडिया का इंक्लोजर है, मीडिया सेंटर, मिडिल में कमेंट्री बॉक्सेस भी हैं। अब जब दुनिया में कोई भी स्टेडियम जाते हो कोई भी स्पोर्ट देखने, बॉक्स का मतलब क्या है, बॉक्स खुला डुला क्लियर व्यू, बेस्ट व्यू, और उस पूरी बिल्डिंग के हर बॉक्स में 6 फुट का पिलर है दरमियान में, बीच में बिल्कुल मैच देख रहे हो, वो यू हैव टू गो अराउंड द पिलर इन एवरीथिंग, मैच देख रहे हो 2 लाख का बॉक्स लेके, नहीं ज्यादा था भाई, ज्यादा 2 लाख नहीं, तो ये किसने डिजाइन किया उसको भी 21 तोपों की सलामी है समोसों की। बट ऑन अ सीरियस नोट, आई मीन कराची के बॉक्सेस से तो हमेशा ये शिकायत होती है, फैमिलीज भी जब भी होती है वहां से आपको मैच नजर नहीं आता। आई नो, थोड़ी सी तारीफ उन लोगों की बनती है जो लोग किस इन सारी मुश्किलात के बावजूद ग्राउंड में जाते, बड़ी बात है, जो लोग आप जाते हैं कराची में, लाहौर में, इस्लामाबाद में, सो आई हैव बीन टोल्ड कि कराची इज द मोस्ट डिफिकल्ट वेन्यू, जितने हमारे रेगुलर लोग हैं वो कह रहे हैं कि कराची। जी बॉक्सेस के इस हिसाब से भी एक और बात कर रहे हैं, मेरे दोस्त आए हुए थे इंग्लैंड से मैच देखने, मुल्तान मैच देखने गए हैं, वो बॉक्स टिकट थी उनके पास उस टाइम पे, तो वो बड़ा थक हार के वापस आए और दे डिडंट एंजॉय इट, ऑब्वियसली जो रीजंस आपकी आपने बताई, एक तो बहुत ज़्यादा लोग उसमें आ जाते हैं, और उसके बाद देयर इज नो कंफर्ट जो हम बाहर ढूंढ मिल जाती है हमें बॉक्सेस में। अभी लाहौर में उनको टिकट जो मिला वो बॉक्स का नहीं मिला, वो नॉर्मल स्टैंड में गए हैं एंड दे एंजॉयड द होल डे, उन्होंने कहा यार यहाँ पे बॉक्स से ज़्यादा बाहर मजा आता है। तो एक तो ये चीज़ के बॉक्सेस बेहतर करने की ज़रूरत है, और जो बॉक्स की टिकट मांगते हैं ना कि बॉक्स वाला टिकट चाहिए, आप आई प्रॉमिस यू आपको नॉर्मल स्टैंड में ज़्यादा मजा आएगा। यहाँ से अब जो नए चेयरमैन साहब आए हैं मोहसिन साहब PCB को, अब यहाँ से वो उनका तो एक्सपीरियंस बड़ा है ये मैनेजमेंट में, आई सपोज अब अगले इस साल में उनको उन्होंने इन्वेस्ट उन्हें करना चाहिए स्टेडियम्स में, ये स्पेशली नेशनल स्टेडियम। मुझे जो है अभी ये मिस्बा बता रहे थे हमें ब्रेक से पहले कि मोहसिन नकवी ने एस के टेकर जब ये रहे हैं बीच में चीफ मिनिस्टर, इन्होंने बहुत सारे अंडर पासिस बहुत जल्दी से लाहौर में बनाए, जिससे ट्रैफिक फ्लो वगैरह बड़ा जबरदस्त हो गया है, एंड लाहौर के लोग बड़े खुश हैं उन सारे यू नो ट्रैफिक लोग, सो आई होप कि ही वुड इंप्रूव द स्टेडियम्स एंड ऑल दैट। बट वंस अगेन बैक टू कराची, कराची एडमिनिस्ट्रेशन, कमिश्नर कराची, DIG, ट्रैफिक पुलिस कराची, आप सबसे गुजारिश है प्लीज विजिट द एरिया और गौर से समझें
रोडें बंद करने की जरूरत नहीं है, आम शहरियों की जो कि मैच देखने नहीं भी जा रहे, जो अपने नॉर्मल कामों से निकले हुए हैं, अपने घरों को वापस जा रहे हैं काम से या कहीं और कहीं जा रहे हैं, उनकी भी ज़िंदगी को प्लीज़ आसान बनाइए, उनकी सहूलत को भी देखिए, शहरियों का भी जो है ना वो हकूक के ऊपर हमें जो है इस तरह वो नहीं कर देना चाहिए ट्रैम्पन अपॉन। एंड फाइनली आखिरी चीज़, वो जो हस्पतालों हमारी रोड है उसके ऊपर कंजेशन नहीं होनी चाहिए, अगर खुदा न खासा किसी की कोई इमरजेंसी है और उन्हें इमरजेंसी में किसी को पहुँचाना है, दिस शुड ऑल्सो बी एड्रेस। और एक तुम्हें और बड़ी प्यारी बात बताओ, जी बताएं, मैच रेफरी कितना इंपॉर्टेंट है मैच के लिए, वेरी ना, मेन मैन होते बगैर किस तरह मैच हो सकता है, वो देख कमरे 14 इंच का टीवी लगा है, 14 इंच बाथरूम भी नहीं है, कंप्यूटर बाथरूम भी नहीं है, चौथे फ्लोर से जाते हैं, वेरी गुड, वापस आए कितों आए सर बाथरूम और दूसरा वसीम में देखें जो स्टेडियम्स की बात हम करते हैं, स्टेडियम्स के बॉक्सेस की बात करते हैं, आपको क्यों अलग से कुछ डिज़ाइन बनाने की ज़रूरत है, आपके सामने दुनिया में मॉडल्स हैं जो अच्छे स्टेडियम्स हैं, जो उनको आप कॉपी करें, उनको देखेंगे जैसे दुबई स्पोर्ट्स सिटी है, इस किस्म के ग्राउंड्स जहाँ पे जो स्पेक्टेटर फ्रेंडली हैं, ऐसे बॉक्सेस हैं, व्यू कहाँ से कैसे व्यू आपको बेहतर मिलता है, लीडरशिप रहेगी तो करेगी ना, राइट नाउ टू मी दैट्स लग्जरी, अच्छे बॉक्सेस बनेंगे नहीं बनेंगे व्यूअरशिप आए नहीं आएगी, जनरल स्टैंड्स के अंदर से अगर लोगों को व्यू नहीं नजर आ रहा जो कि नेशनल स्टेडियम की आ रही है, तो जनरल स्टैंड्स के अंदर से अगर आम आवाम को नहीं नजर आ रहा, दैट शुड बी आर कंसर्न, क्योंकि उन्हीं के पीछे ऊपर है वी आई पी बॉक्सेस, उनको तो बिल्कुल उनको छाती नजर आती है, मैंने देखा हुआ है वहां से पहले, उसकी वजह यही है ना कि दुनिया में स्टेडियम्स ये जैसे अब यहाँ मैच हो रहा है तो ये यूं वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, अब कॉन्सेप्ट यूं है ताकि आप देख सकें, आप यूं ऊपर वाले और आगे की तरफ होते हैं, ऐसे फील होता है आपको जैसे आप ग्राउंड में यूं होंगे तो जो भी ऊपर वाले हों पीछे चले जाएंगे और फिर छत सामने आएगी तो कुछ नहीं, पर ऑस्ट्रेलिया का जो ऑप्टस स्टेडियम है, जी जी जी, जस्ट ऑन इट्स द मिडल ऑफ अ स्वान रिवर, इधर दरिया साडे कोल अजे तक नाला लई काबू नहीं आया पिंडी वाला, हर साल अठ बंदे लै जांदे है, it does. Okay, all right, break it down. Luxury boxes is not really the concern right now. The viewing pleasure, basic amenities in the stadium are a priority, like bathrooms, like easy access, like cleanliness. Kal maine dekha hai jo ye Murtaza Wahab hain, mayor hain Karachi ke, unhone ek tasveer tweet ki hai national stadium ki, jahan par logon ne ab aap citizens, aapke haq ki to hum baat kar rahe hain, lekin jo aap gun chhod ke gaye piche garbage, jo jitna sara kooda karkat chhod ke gaye, unhone uski tasveer rakhi hai, so we also have to understand ke hame bhi kuch farayz anjam dene, kahan pe gun chhod ke gaye stadium ke ना, वो लोगों ने खा पी के वो चिप्स के पैकेट और वो बिस्किट तो के पैकेट अगर बिन्स पड़े होंगे नहीं संभाल किए ना, वो छोड़ के जो फेंक के चले गए, वो यही तो मुर्तजा वहां पे ट्वीट किया कि ये दिस वाज अ लिटिल अनफॉर्चूनेट कि आप अगर उसको बिन में डाल दें तो कलेक्शन आसान हो जाए, बजाय ये कि वो फिर एक पूरा प्रोसेस। मैं तो बड़े अरसे से लगा हूं सफाई की मुहिम पे, पर मुझे भी ये अटैक करते हैं सारे, और सर फिर मुझे नहीं, मुझे कहते क्या है कि आप मुल्क का गंदा हिस्सा दिखा रहे हैं, तो मैं झूठ मार दें उन्हें ऐसा मरी जा। देखिए मुल्क के सारे हिस्सों पे ना आपको तवज्जो देनी होगी, लेकिन जहाँ पे गंदा है उसको तो ज़्यादा हमें अटेंड करना होगा। बहरहाल बॉटम लाइन इज सिटीजन्स की कन्वीनियंस होनी चाहिए, कराची नेशनल स्टेडियम के चारों तरफ एतराफ़ जो रोडें हैं उनको खोलें बराए मेहरबानी, कंटेनर लगाने से ना सिक्योरिटी बेहतर होती है और ना ही कुछ, आप अगर ट्रैफिक की फ्लो रोक देंगे आप पूरे शहर को कंजेस्ट कर देते हैं, दैट्स नॉट द राइट अप्रोच, दैट्स एक्चुअली इनकॉम्पिटेंस एंड एब्सोल्युटली अब्सर्ड। आई होप दैट पीपल हु मैटर आर लिसनिंग टू दिस एंड आर गोइंग टू डू समथिंग अबाउट इट। विद दैट वी आर गोइंग टू टेक अ ब्रेक हियर ऑन द पवेलियन, सी यू ऑन द अदर साइड। वेलकम बैक टू द पवेलियन, मैं फखर आलम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स कंटिन्यू कवरेज ऑफ द एचपीएल पीएसएल सीजन 9। बात कर रहे थे हम कराची की किंग्स एंड क्वेटा ग्लैडिएटर्स के मैच की, क्वेटा ग्लैडिएटर्स की बैटिंग की बात हो रही थी, सो राइली रूसो डिडंट रियली फायर टुडे बट रदरफोर्ड वाज जस्ट एब्सोल्युटली आउटस्टैंडिंग वसीम। ओह या या, आई मीन ही इज अ फिनिशर, ही नोज हिज जॉब, और जब वो आया था उनको 12-13 की एवरेज चाहिए थी और 5 विकेटें गिर चुकी हुई थी, और साथ उसके अकील ने अपना रोल पूरा किया है जी, रन बॉल उसने 22 किया है 17 गेंदों पर, इसने 187 की एवरेज, 6 छक्के और बड़े बड़े छक्के नहीं बल्कि अट्ठे कहूँगा मैं इनको, और यू नो हर छक्के के साथ प्यारे ही खुशी में रखे हैं साधु। हाँ जी, दो साल पहले, तीन साल पहले जब आप चैंपियन बने थे 2020 में आपकी टीम में था, इसने हमें सुपर ओवर जिताया था जी, ऐसे नहीं थे रखे नहीं थे ऐसे नहीं है, एवी प्लान सी खेल रहे हैं पी एस एल से पहले अभी करके आए, ऑस्ट्रेलिया अगेंस्ट एक मैच जिता के आए, ऐसे
सिंगल हैंडेडली, मतलब नथिंग फ्रॉम अदर साइड, बिल्कुल मैच ऐसे लगता था सात ओवर रहते थे कि मैच खत्म हो गया अब, ये बड़ा मुश्किल है कि एक तो 13 की एवरेज चाहिए, ऊपर से आपके साथ दूसरी तरफ से सपोर्ट भी कोई नहीं। एंड द काइंड ऑफ बिलीव, आप कप्तान है, बॉलर अजमर अली है, मैं रदरफोर्ड हूँ, ठीक है, एक सिनेरियो क्रिएट कर, राइट, अब मैं बैटिंग कर रहा हूँ, तू आप मुझे एज अ बॉलर कैप्टन एज हम क्या बताओगे अजमर को कि इसको तुम ओवर द विकेट जाओ, ऑफ स्टंप के बाहर यॉर्कर करो या स्लो बॉल करो, अराउंड द विकेट आके उसके एरिया में बॉल ना करो, जो दो छक्के पड़े हैं मुझे अराउंड द विकेट आया, यॉर्कर की कोशिश की है बिल्कुल ऐसे, बाद में दो लगे हैं बट इट वाज टू लेट बाय देन, और जैसे मैं कहता हूं जैसे ब्रावो जो है डैरन ब्रावो अपना जो है डीजे ब्रावो, वो दुनिया का वाहिद बॉलर है राइट आर्म जो इधर जाता है राइट हैंड को ओवर द विकेट जाता है ओवर द विकेट और ऑफ स्टंप के बाहर यॉर्कर और स्लो बॉल करता है, वो थर्ड मैन भी ऊपर रख के वो पीछे लेके पॉइंट का फील्डर मिड ऑफ भी पीछे और एक्स्ट्रा कवरी पीछे, कम से कम आप अपनी फील्ड के मुताबिक बॉलिंग कर रहे हैं, तब तक तो गेम ओवर हो चुकी थी। यहां से आके अगर आप अंदर वाला अच्छा यॉर्कर है आपका वो मारेंगे तो आपकी बचत है, यहाँ से आके जब बाहर वाला यॉर्कर है बड़ा मुश्किल है, वहाँ से आप जब वो यॉर्कर बाहर वाला अगर आपने करना है तो देन इट्स बेटर टू गो ओवर द विकेट ताकि वो क्रॉस जाए थोड़ा बाहर जाए, बिल्कुल मे बी थर्ड मैन ऊपर पॉइंट का फील्डर पीछे, अब यहाँ से सीखने वाली चीज़ें, अब अनवर अली भी बड़ा एक्सपीरियंस क्रिकेटर है काफ़ी अरसे से पाकिस्तान, लेकिन वही बात है वसीम भाई कि जब आप एक तो आप इतने अरसे के बाद मैच खेले हैं, आपने मैच नहीं खेला, फिर आपको प्रेशर ओवर पांचवा और छठा ओवर बड़ा मुश्किल ओवर होता है गेम का, एंड देन द लास्ट ओवर, और ऐसी प्रेशर सिचुएशन में जहां आप नॉर्मली बॉल भी नहीं करते, आई थिंक इट्स अ बिट हार्श कि उसको ऐसे टफ ओवर दोनों कराए, और लो इन कॉन्फिडेंस था बिकॉज ऑफ द फिफ्थ ओवर एंड देन द लास्ट ओवर। अच्छा अब जरा बात कर लेते हैं कराची किंग्स की फील्डिंग की, मिस्बा आप कह रहे थे कि इट वाज द कराची किंग्स फील्डिंग दैट लेट देम डाउन टुडे एंड दैट्स व्हाई विद कराची किंग्स में आज एक ही फील्डर नजर आया इरफान न्याजी, जहां जाओ वो गैच उसने पकड़ा है, जहां जाओ वो गेंद पकड़ा है, सो गुड फील्डर जो होता है वो नजर ही वो आता है, वही नजर आया आज, बिल्कुल बेहतरीन उन्होंने वो किए, आज चार रन आउट मिस किए कराची किंग्स ने, आठ अपॉर्चुनिटीज जो है ना एटलीस्ट विकेट टेकिंग अपॉर्चुनिटीज में ये चार भी ले जाते तो आई थिंक ये वन साइड मैच के ऊपर दिखाते हैं ये जो मतलब यू नो दे वर वेरी क्लोज अपॉर्चुनिटीज बट कराची किंग्स कुडंट लूज, एक तो ये जेसन रॉय भाग पड़े थे फिर वापस भागे, मिस्ड अपॉर्चुनिटी बिल्कुल वाज़े तौर पे आउट होते ही, अगर ये रन आउट वाली इतनी कॉस्ट नहीं की लेकिन ये सर्कल के अंदर, ये दूसरा देखिए आप रन आउट, ए अगेन वाइड थ्रो थी, थ्रो अगर शायद डायरेक्ट होती या विकेट्स पे भी आती डायरेक्ट होती तो ज्यादा डायरेक्ट वुड हैव बीन क्लोजर, फिर ये एक और ये देखिए मिसकम्युनिकेशन बिटवीन द बैट्समैन एंड ये शोएब ने उसको, तो मुझे समझ नहीं मलिक स्टंप्स के पीछे आके बॉल की क्यों नहीं, स्टंप के साथ खड़े होते हैं ये, आप स्टंप्स के साथ आते हैं, ये इतना दूर हो गया कि वहां से आपको रन आउट करना मुश्किल, एंड देन ऑफ कोर्स दिस वाज दैट पेनल्टीमेट वन, लुक एट द वाज, ए तेरी छुट छु लग रहा जुलूस से जीत मारने लग गया जुलूस से जीत मारने लग गया राइट देयर यू गो दैट्स इसके अंदर कैच वाली नहीं आई अभी जिसमें कीपर ने साउथ का कैच ड्रॉप हुआ सवाई ये लास्ट वाले के बाकी वाली इतनी इसलिए कॉस्ट नहीं की फौरन बाद वो विकेट गिरती गई लेकिन साउथ ने आई थिंक 15 से 20 रन ऐड किए उस कैच के बाद एटलीस्ट 10-12-15 तो किए हैं उसके अलावा भी जो जेसन रॉय का कैच था थोड़ा सा टफ चांस था फॉर अ फास्ट बॉलर लेकिन फॉर टीम लाइक जो ऑलरेडी स्ट्रगल कर रही है you need to take those chances to lift the side because agar power play mein wo do wickets le lete teen wickets to aur zyada mushkil ho jata 15 mein catch drop hua hai saud ka aur 24 kiya unhone to seedha 9 runs chahiye seedha catch tha yaar bilkul halanki wo he took a blinder yeah he took a blinder on Sarfaraz and then dropped the sitter yeah I know that's just how it was but in the end it was Quetta Gladiators that prevailed and took away those 2 points leaving Karachi Kings in a very difficult situation in this tournament. However, it's not over for the Kings yet. They still have possibilities of making it to that fourth spot from where they can go into the
प्लेऑफ. सो वी विश देम ऑल द बेस्ट एंड स्पेशली ऑल देयर प्लेयर्स दैट आर नॉट फीलिंग वेल, जो कि बीमार हैं, उन सब के लिए हम दुआगो हैं एंड टीम की कामयाबी के लिए भी आगे. एंड वेल प्लेड टू क्वेटा ग्लैडिएटर्स, टू मिस्टर नदीम उमर, मोइन खान एंड सर विव रिचर्ड्स एंड द एंटायर टीम. मोइन खान का दरमियान में दो मिनट के लिए बागा बना था जी, आपने दिखाया था. दोस्तों, साथ ही हम लेंगे एक ब्रेक, बट ब्रेक के बाद आएंगे तो आपका फेवरेट सेगमेंट #AskThePavilion आपके सामने लिखा हुआ नजर आ रहा है. आपको अपने सवाल जो है वो हमारी तरफ रवाना कीजिए एक्स के थ्रू, फॉर्मली नोन एज ट्विटर, एंड वी विल बी आंसरिंग देम राइट हियर लाइव. स्टे विद अस. Welcome back to the Pavilion. I'm Fakhri Alam. You're watching Sports. Our continued coverage of the HBL PSL Season 9. With me, I've got Azhar Ali, Mohammed Hafeez, Mr. Raul Haq, and the great Wasim Akram. And this time, we start the series. Wasim, if you have come, then you can also start it. This hashtag #AskThePavilion. And के हवाले से बहुत सारे हमारे पास सवाल आ रहे हैं. सो आई जस्ट क्विकली सोलिंग डाउन, चूँकि इतने सारे डाउनलोड हो गए कि वो जो शुरू में आए हैं जिन लोगों के मैं उधर पहुँचना चाह रहा हूँ जल्दी जल्दी से. अदर द फैक्ट दैट द वीडियो इज बीइंग यू नो एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट दैट. यू वन जॉब. या वन जॉब, दैट्स ऑल आई हैड. ऑलराइट, कैन द पैनलिस्ट, ओके दिस इज अर्पित अग्रवाल एट आपका हैशटैग सॉरी ट्विटर एक्स हैंडल है. Who is Mir Pit, something like that. So, can the panelists, Captain Misbah Ul-Haq and Mohammed Hafeez, please explain why the venues have been so disoriented in their scheduling? All the initial matches were in Lahore, and at the end of the tournament, all the matches are in Karachi. Pitch degradation, etc., etc. Gentlemen. I think Pakistan Cricket Board is the right authority to decide about it. और इसका जवाब भी अगर ऐसा हुआ है तो वही दे सकते हैं. इसका बड़ा सिंपल आंसर है वैसे. आई डू हैव एन आंसर. प्लीज गो अहेड. लीडरशिप प्रॉब्लम. पिछले साल में 3 चेयरमैन आ चुके हैं. किसी को नहीं पता कि किधर को जाना है. अब नकवी साहब आए हैं 3 साल के लिए, होपफुली हूएवर वो 3 साल रुके ताकि वो कुछ चीज बना सके या सिस्टम बना कोई भी. जब 3 साल में पहले रवीज था, फिर सेठी साहब आए, फिर जका अशरफ साहब आए, 3-3, 4-4, 5-5 महीने के लिए, तो वो लास्ट मिनट में जब प्लानिंग करोगे कुछ इसी तरह की प्लानिंग होगी जैसे कह रहे हैं आप. यू राइट. आई हैव अ क्वेश्चन हियर फॉर आई थिंक हफीज. इनका नाम है फहद, फहद आमिर 97 इनका है वो हैंडल. इसकी बिल्ली का नाम भी बता दूं. वो तो एजी कर रहे हो ना बिल्ली का नाम. मैं हैंडल भी दस है ना. लोग कह रहे हैं कि इनका क्वेश्चन है, दस नहीं रहे, सवाल कौन पूछ रहे हैं. नो एक्चुअली पीपल गेट वेरी अपसेट कि आप बता क्यों नहीं रहे. सो वी गॉट टू टेल फीस के लिए क्वेश्चन है. योर थॉट्स ऑन उस्मान तारिक बॉलिंग एक्शन. द स्लाइट पॉज ही टेक्स बिफोर डिलीवरिंग द बॉल इज सिमिलर टू हाउ यू यूज्ड टू बॉल बिफोर योर एक्शन केम अंडर स्क्रूटनी बाय आईसीसी. डू यू रेकन इट इज अ क्लीन बॉलिंग एक्शन. फहद पहले तो मैं आपको बताऊँ. फहद नाम है ना जी. फहद पहले तो आपको बताऊँ कि पॉज इज नॉट एन इशू एट ऑल. आप रुक सकते हैं ड्यूरिंग योर बॉलिंग, दैट इज़ फाइन. जो इशू है बॉलिंग के अंदर, जो नए रूल 2014 के अंदर इम्प्लीमेंट किया आईसीसी ने, वो ये हैं कि बाय द टाइम यू रीच द हॉरिजेंटल पोजीशन, ये हॉरिजेंटल पोजीशन है किसी भी बॉलर की, एंड बाय द टाइम यू रिलीज द बॉल, द डिफरेंस ऑफ द एंगल बिटवीन दिस पार्ट एंड दिस पार्ट जहाँ पे आपने रिलीज करना है विल बी काउंटेड. तो अगर आप 15 डिग्री फ्रॉम गेटिंग हॉरिजेंटल एंड देन व्हेन यू रिलीज द बॉल, अगर आप 15 डिग्री अबव जाते हो तो योर एक्शन विल बी लीगल. 15 डिग्री जो असेस करता है वो आपके जो सेंसर लगा के आपका टेस्ट लेते हैं, वो उसे कुछ कहते हैं जी, बायोमैकेनिकल टेस्ट. बायोमैकेनिकल टेस्ट वो असेस करता है. एब्सोल्युटली. और उसके एंगल्स बदले गए थे. पहले के एंगल के मुताबिक सब चीजें ठीक थी, लेकिन जो नए एंगल्स आए जिसको उन्होंने ऑपरेट किया, एंगल ऑफ द कैमरा और एंगल ऑफ द मेजरमेंट, क्योंकि पहले वह ये था कि अगर किसी के मेडिकल इश्यूज हैं, किसी कोई ऐसी चीजें हैं उसकी, वो चीज़ें अगर फ्लेक्शन उसके अंदर है तो ऑलरेडी वो कंसीडर की जाती थी, उसको ख़त्म किया गया. लेकिन द वेरी सिंपल थिंग इज वंस यू गेट टू द हॉरिजेंटल पोजीशन एंड देन व्हेन यू रिलीज द बॉल, ये जो यहाँ और यहाँ का सफर है ये 15 डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए. तो उसमें आप पॉज लें, कुछ भी करें, डजंट मेक एनी डिफरेंस. और इसमें थोड़ा सा ये देखें, क्योंकि मेरा ख्याल है उनका शायद इस वजह से हो गया कि उनका बाजू शायद बैंड है, लेकिन अगर बाजू जितना बैंड है और उसी तरह वो बॉल रिलीज कर देते हैं तो वो थ्रो काउंट नहीं होती, वो कैरी एंगल होता है, वो it doesn't make a throw. So if it stays like that, बुनियादी तौर पे वो बट्टा बॉलिंग नहीं कर रहे.
ਬੁਨਿਆਦੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਿੱਧੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜੀ ਨੇਲਡ ਇਟ ਹਾਂ ਦੇ ਯੂ ਨੋ ਦੈਟ ਬੱਟਾ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈਏ ਡਿਗਰੀ ਐਂਗਲ ਯੂ ਨੋ ਕੀ ਥਾ ਉਹ ਜੋ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਪਾਇਆ ਨਾ ਬੱਟਾ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਗੱਲ ਹੀ ਖਤਮ ਗੱਲ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਉਹ ਗਈ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਚਲੋ ਜੀ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਹਸਨ ਦਾ ਜੋ ਇਨਕਾ ਹੈਂਡਲ ਹੈ ਉਹ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਏ ਐਚ ਐਨ ਐਸ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਛੱਡ ਜੋ ਪਾਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਲੈਸ਼ ਬॉय 20 उसका क्वेश्चन है कि आई वॉज गोन वॉच द मैच इन रावलपिंडी बट एवरी वन इज टेलिंग मी बायकॉट बिकॉज ऑफ स्पॉन्सर प्लीज डू टेल यार ये मैं भी ट्रेंड देख रहा हूँ मैं तो कहता हूँ अब मेरे पीछे पै जाना आई एम फाइन विद आई नो हाउ टू हैंडल एवरी वन हमें दुश्मनों की जरूरत नहीं है पी एस एल किसका ब्रांड है पाकिस्तानी का ब्रांड है बाकी जो स्पॉन्सर आ रहे हैं वो पाकिस्तान की पी एस एल स्पॉन्सर कर रहे हैं अब उससे क्या ताल्लुक है पॉलिटिक्स का व्हाई बायकॉट अपनी ओन पीएसएल प्लीज एक्सप्लेन दिस टू मी और उसी में हमारा एक स्पॉन्सर है वो डोनेट कर रहे हैं ऑन एवरी 50 रन आई थिंक या एवरी 100 रन वो डोनेट कर रहे हैं रिफ्यूजीज ऑफ गाजा तो आई थिंक वी शुड अंडरस्टैंड कि हर चीज को पॉलिटिकल जो है वो ना टैगिंग बायकॉट योर ओन प्रोडक्ट डजंट मेक एनी सेंस तो उसको बायकॉट किया जाए दिस इज द वोक माइंडसेट यू नो आई मीन नो बट इट हैज टू बी एड्रेस्ड मैं देख रहा हूं पिछले 3-4-5 जी जी अपने पीएसएल ये अच्छा बड़ा कुछ लंबा हो गया आज तो थोड़ा सा जल्दी से कर देते हैं गौतम भाटिया at Gautam underscore Bhatia aapka aapki taraf se ye hai so you have said this you're a regular viewer from India thank you very much really appreciate it Hafiz aapko Vaseem aapko aur sabko hame keh rahe hain I'm a regular viewer of the show from India you guys are doing a brilliant job and saying to you Hafiz did a great brilliant job on Australia and New Zealand though the results were not in your favor but which youngsters impress him most which you need to answer which youngster impressed you the most on that tour and then for you Gautam is saying thank you very much for your book he's reading it he's loving it and he's shared a picture of your book as well aapki tasveer ki kitab bhi jo hai thank you Gautam bahut bahut shukriya thank you yahan pe book biki hai pakistan mein tai भाई तस्वीरें नहीं सुन मैं क्या मैंने आपको पहले भी बोला था तस्वीरें लगाएं किताब में आपने तस्वीरें नहीं लगाई जेड़ा पढ़ता है कहता है यार तस्वीरें ही नहीं है किताब के अंदर बड़े प्रॉब्लम है तस्वीरें वाली किताबों की आदत है थैंक्स गौतम फॉर रीडिंग द बुक आई होप यू वी गॉट अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस हियर टुडे बट वी आर शॉर्ट इन टाइम सो आई एम गोना लुक बट व्हिच यंगस्टर इंप्रेस्ड यू द मोस्ट ऑन दिस टूर मुझे ज्यादातर पर आमिर जमाल की परफॉर्मेंस टेस्ट में बहुत अच्छी लगी और वो कामयाब हुए और एक नाकाम हुए साइम अयूब एंड आई एम टेलिंग यू दिस गाइस गोना बी द नेक्स्ट सुपरस्टार फॉर पाकिस्तान क्रिकेट इंशाल्लाह ही फिट रिमेंस फिट और स्टे और मैं शाम को मिला था अभी ऑस्ट्रेलिया में व्हाइल आई वाज कमेंटेटिंग मैंने सिर्फ उसे एक ही बात की थी मैंने कहा बेटा दो चीजें एक्चुअली मैंने कहा था बेटा एक फिटनेस और एक फील्डिंग एवरीथिंग इज देयर नाउ ये दो चीजों पे तुमने फोकस करना है ऑलराइट लास्ट क्वेश्चन फॉर यू अजहर अली खुरम खलीली आपका एक्स हैंडल है खुरम अंडरस्कोर खलीली माय क्वेश्चन इज फॉर अजहर अली हाउ डज इट फील टू हैव सच अ शॉर्ट ओडीआई करियर एंड येट यू हैड मैनेज्ड टू प्ले अ मेमोरेबल इनिंग्स इन द फाइनल ऑफ द चैंपियंस ट्रॉफी दैट टू अगेंस्ट इंडिया अजहर अली टफ वन बिकॉज अगेन जिस तरह आप साउथ शकील की बात कर रहे हैं बहुत जल्दी स्टैम्प लगा दी गई थी कि इज ओनली मैं रेड बॉल प्लेयर हूँ बड़ा फाइट करना पड़ा मुझे अपनी प्लेस के लिए चैंपियंस ट्रॉफी में जब मैं फाइनल में खेला आई थिंक इट्स अ मेमोरी फॉर मी नॉट ओनली फॉर मी आई थिंक जो भी टीम में उस चैंपियंस ट्रॉफी में तो वो हमेशा के लिए याद रही तो एटलीस्ट आई हैव मेड अ कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स ओडीआई साइड फॉर पाकिस्तान बट येस देयर वॉज अ रिग्रेट आई कुड हैव प्लेड मोर बट No problem. Well done, whatever you did, man. Well done. We're really proud of you. With that, दोस्तों आइए जरा लीडर बोर्ड के ऊपर नजर डाल देते हैं लीडर बोर्ड के ऊपर सिचुएशन जो है वो बड़ी जबरदस्त है मुलायजा कीजिए आप लोगों की ये एक्सपर्ट प्रेडिक्शंस का लीडर बोर्ड है मिसबाह उल हक 11 पॉइंट्स के साथ सबसे टॉप पे वसीम अकरम और अजहर अली 8 पॉइंट्स के साथ पीछे दोनों टाई में मगर पीछे मोहम्मद हफीज 6 पॉइंट्स पे आ गए हैं अचानक से देखिए मेरी टीम जो कराची से खेलेगी मेरी टीम कराची होगी वो मेरी डेड बॉडी से गुजरोगे तो मैं चेंज करूंगा लेकिन गली प्रेडिक्शन बोर्ड पे ये क्लियर हो गई है कि वजह मैं नहीं था वजह लाहौर कलंदर आपकी आपकी आखिरी यार 6 मैच हार रहा हूं लाहौर कलंदर को पिक करके आपकी पोजीशन वो 6 पॉइंट है तुझे ना बन आई एम ओके विद दैट आई सपोज के एक टीम पकड़ी है उसको एंड तक सपोर्ट करना चाहे कुछ हो जाए लेकिन ये कहते हैं छोड़ दिए मैं ऑलराइट ओके आज नहीं नहीं आज नहीं कह रहे हूं 4-4 मैच नहीं ओके ऑलराइट टाइम रहना भाई ना अपनी बात और मैं अभी से बता रहा हूं मैं अभी से बता रहा हूं मैं अगले 4 मैच में मांगूंगा गुड बॉय ऑलराइट ओके गाइस लाहौर कलंदर को I have a good news for the
four of you. Tomorrow is an off day for all of us here at the HBL PSL 9. Magar parson jab hum aayenge Saturday ko, it's a super Saturday. We've got a double header coming up. Do mukable hain aapke liye hafte ke roz aur ye rahe wo mukable aap logon ki screen ke upar lekar aate hain. These are the two games you'll be watching. Match number 17 Peshawar Zalmi versus Lahore Qalandars Rawalpindi se brai raas 2 baje hum aapki khidmat mein hafte ko 12 baje on air aa jayenge. Tu mangi aur match 17 and the next one iske baad उसी दिन दूसरा मुकाबला जो है ये आपकी स्क्रीन के ऊपर अब आ रहा है एंड दैट इज मैच नंबर 18 इस्लामाबाद यूनाइटेड वर्सेस क्वेटा ग्लैडिएटर्स दिस प्रॉमिसेस टू बी अ गुड गेम ऑफ क्रिकेट एज वेल आल्सो फ्रॉम रावलपिंडी लाइव एट 7 PM वी आर गोइंग टू सी यू ऑन सैटरडे एट 12 बजे दोपहर को हफ्ते के रोज आपके सामने हम लोग होंगे विद दैट अजहर अली थैंक यू वेरी मच फीस थैंक यू वेरी मच मिसबा थैंक यू वेरी मच एंड स्किपर Peace. Thank you very much. Really appreciate it, Wasim. With that, दोस्तों मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ कि चिट्टा टट्टू कोड़ी टप्या, तब चिट्टा टट्टू. Good night.